वेलकम फ्रेंड्स, स्वागतम दोस्तों। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रैदा हेल्थ इन्फॉर्मेशन चैनल में। हम आपके बीच डॉक्टर प्रवेश साक्या, जो कि आज एक ऐसी बीमारी के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं जो बीमारी आमतौर पर आम लोगों को हो जाती हैं। ये बीमारियां दोस्तों बड़ों में कम और बच्चों में ज़्यादा होती हैं, जिस बीमारी का नाम है सर्दी, जुखाम, बुखार और खांसी। तो दोस्तों चलते हैं इन बीमारियों की लक्षण की तरफ। इन बीमारियों में हमको क्या लक्षण आते हैं जिससे हमें पता लगता है कि हमको सर्दी, जुखाम, बुखार और खांसी हो गई है। तो दोस्तों इसमें पहला जो हमारा लक्षण आता है वो ये होता है कि बच्चे में सर्दी हो जाना और सर्दी के साथ में बुखार भी आ जाना। नंबर 3 में बात करते हैं तो बच्चे की नाक बहने लगती है, बच्चे में जुखाम की स्थिति आ जाती है, बच्चे को खांसी होने लगती है और खांसी के साथ में कफ भी आने लगता है, जिससे क्या होता है हमको बच्चों में जो है सांस लेने में बहुत परेशानियां होने लगती है, बच्चों की पफलियां चलने लगती हैं, यहाँ तक की कंडीशन आ जाती है बच्चों की नाक बंद हो जाती है, जिससे बच्चों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा कठिनाई होती है। और ऐसे लक्षण हैं। तो चलिए दोस्तों आज हम बढ़ते हैं इन बीमारियों के उपचार की तरफ। क्या उपचार इन बीमारियों में दिए जाएं जो कि हम बच्चे को सही कर पाएँ। तो बढ़ते हैं दोस्तों हम इसके उपचार की तरफ। और ये उपचार बच्चों में जो हम बताने जा रहे हैं ये 0 से लेकर 5 वर्ष तक के बच्चों में इस उपचार का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों पहला हमारा जो सिरप के बारे में हम बात करते हैं वो हमारा सिरप है नाम कोल्ड। जिस सिरप में आपका जो कॉम्बिनेशन आता है वो पैरासीटामोल, फेनिलेफ्रिन, CPM के साथ में जो आपका सिरप अवेलेबल है। तो हम इस सिरप का प्रयोग बच्चे में एज और वेट के अकॉर्डिंग ही प्रयोग करेंगे। नंबर 2 हमारा सिरप आता है जिसका नाम है क्लेबाम। तो क्लेबाम सिरप का यूज हम दिन में 2 बार करना है, सुबह और शाम। नंबर 3 हमारा सिरप आता है जिसका नाम है बेटनीसोल। साल्ट कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो ये सिरप में जो साल्ट आपका आता है वो बेथामेथासोन के साथ में ये सिरप आपका आता है। और तीसरा सिरप है जहाँ बच्चे को बहुत तीव्र खांसी आती है, तो खांसी को दूर करने के लिए हम एक सिरप का यूज करते हैं जिस सिरप का नाम है कोडिफ्टार। तो कोडिफ्टार की दोस्तों हम बात करते हैं, इसमें जो साल्ट कॉम्बिनेशन है वो आपका कोडिन फॉस्फेट एंड CPM के साथ में आपका सिरप अवेलेबल है। कितनी भी ज़बरदस्त खांसी हो इस सिरप से खांसी स्वतः खत्म हो जाती है। और लास्ट में दोस्तों बात आती है जहाँ पर बच्चों की नाक बंद हो जाती, नोज बंद हो जाती है, बच्चे को सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा कठिनाई आती है। तो इसके लिए दोस्तों हमारा एक ड्रॉप आता है, नोज ड्रॉप आता है जिसका नाम है ओट्रिबिन नेजल ड्रॉप। तो इस ड्रॉप को दोस्तों मुझे क्या करना है, इस ड्रॉप को बच्चों की नोज में 2-2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम यूज करेंगे। और जहाँ तक की अवस्था आती है दोस्तों जहाँ बच्चों में सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा कठिनाई हो रही है तो वहाँ पर हम नीमोलाइज का भी यूज कर सकते हैं। नीमोलाइज मशीन द्वारा हम बच्चों में भाप लगा सकते हैं। अब बात आई है नीमोलाइज मशीन में हम किन किन दवाइयों का यूज करें जिससे हमें जल्दी से आराम मिल जाए। तो इसमें जो हमारी दोस्तों दवाई आती है वो एक दवाई आती है जो नीमोलाइज मशीन में डाली जाती है। इसका पहले का नाम है बुडीकोट। बुडीकोट 0.5 mg
का एक एम्पल और एक एम्पल जिसका नाम है आफ्ताकाइंड, सॉरी आफ्तालिन। आफ्तालिन जो एम्पल हैं, इन दोनों एम्पलों को हम नीमोलाइजर मशीन में डाल लेंगे और इस एम्पल से ही हम बच्चों में भाप लगाएंगे, जिससे हमारे बच्चे में बहुत ही जल्दी से सांस लेने में आराम हो जाता है और बच्चा हमारा स्वतः ठीक हो जाता है। तो ये था दोस्तों आज का सर्दी जुखाम बुखार का प्राथमिक उपचार। इसको लेने से बच्चों की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। और दोस्तों ये जो वीडियो है ये हम आपके सलाह के माध्यम से बना रहे हैं। इस उपचार को आप स्वतः यूज ना करें, इस उपचार को आप डॉक्टर की निगरानी में ही प्रयोग करें, खुद इसे यूज ना करें। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि अगला नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक आता रहे। धन्यवाद दोस्तों।